क्या हुआ चिंटू, क्यों इस तरह से डरा है तू? देखो ना मम्मा, ये बदमाश मेरा खाने का पैकेट सारा का सारा खा चुका है। इसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं, इसे तो मैं बहुत मारूंगा, इसे तो मैं खुंदल कर मारूंगा। चिंटू बतला तू इसे क्या किया? हाँ मम्मा, टॉमी सही कह रहा है, इसने सारा खाना खा चुका है और मुझे थोड़ा भी नहीं दिया मम्मा। जाने दी ना टॉमी। नहीं मम्मा, इसको तो मैं पनिशमेंट देकर ही रहूंगा। चिंटू उसे लाना तो सही, अभी उसे घर के बाहर करूंगा मैं। आ जा टॉमी, तुझे कुछ खाने देती हूँ मैं, आ जा। कैसा तो चिंटू मेरा प्लान? बहुत अच्छा। ये ले पिंकी तू ले, और ये ले पिंकी की मम्मा, और ये ले टॉमी तू भी। 10 रुपए से क्या? अच्छा ठीक है, तुझे ये नहीं चाहिए, ये ले। ये कितने हैं? ये क्या है? ये तो 20 रुपए है। 20 रुपए से क्या होगा? नहीं, मुझे भी 100 रुपए चाहिए। 100 रुपए क्यों मुझे? ठीक है, ये ले ले। दोस्तों लाइक कर दे।